बचपन कितना आसान था, किसी बात से दिल परेशान न था। खिलखिला कर हंसते थे, चिल्लाकर रोते थे, हर मौसम को जी भर जीते थे। बारिश में भीगते थे, बारिश की बूंदें मोती लगा करती थीं, इनमें खेलना अच्छा लगता था। घर से स्कूल जाना, दोस्तों संग खेल खेलना, आते वक्त समोसे खाना, छोटी छोटी बातों पर ठटाके मार कर हंसना। चलो बचपन में फिर लौट जाते हैं, वही मासूम दिल और आंखों में शरारत खोज लाते हैं। खुद में बचपन को ढूंढ लाते हैं, एक बार फिर बच्चे बन जाते हैं।